काम करने के बाद देख सकते हैं एम्पेयर आपको दिखाता हूँ कितना एम्पेयर आ रहा है यहाँ पे 9.45। गैस कितना है 55। तो इतना ही होना चाहिए। हमने लीक भी चेक कर लिया, काम कंप्लीट होते ही लीक वीक सब चेक करना बहुत ज़रूरी होता है। गैस अभी लगा हुआ है, एम्पेयर हम चेक कर रहे हैं। तो यहाँ पे परफेक्ट काम करके जा रहे हैं आज। कौन सा एसी? क्लासिक जामिल एसी। इसका मैक्सिमम एम्पेयर जो है 9 to 10 एम्पेयर ही रहता है, इससे ज़्यादा नहीं जाता है। देख सकते हैं इतना ही रहेगा।